हेलो किड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग पेट एनिमल्स नेम को लर्न करेंगे, जैसे कि पालतू जानवरों के नाम। डॉग, DOG, डॉग मीन्स कुत्ता। काऊ, COW, काऊ मीन्स गाय। मंकी, MONKEY, मंकी मीन्स बंदर। टाइगर, TIGER, टाइगर मीन्स चीता। फिश, FISH, फिश मीन्स मछली। चलिए बच्चों, हम लोग पहले कलर्स नेम को लर्न करते हैं। देखिए हमारे पास कितने सारे कलर्स हैं। ये कौन सा कलर है? येलो कलर, ब्लू कलर, पिंक कलर, लाइट ग्रीन कलर, लाइट पिंक कलर, रेड कलर एंड ऑरेंज कलर। इन्हीं सब कलर से हम लोग पालतू जानवरों के नाम को कलर करेंगे। आप सब मेरे साथ साथ रिपीट करेंगे, ठीक है बच्चों? चलिए, डॉग, DOG, डॉग मीन्स कुत्ता। नेक्स्ट, काऊ, COW, काऊ मीन्स गाय। नेक्स्ट, monkey, MONKEY, monkey means बंदर। टाइगर, TIGER, टाइगर मीन्स चीता। नेक्स्ट, ब्राउन कलर, फिश, FISH, फिश मीन्स मछली। चलिए बच्चों, हम लोग रिपीट करते हैं। डॉग मीन्स कुत्ता, काऊ मीन्स गाय, मंकी मीन्स बंदर, टाइगर मीन्स चीता, फिश मीन्स मछली। फिर से रिपीट करते हैं बच्चों, रिपीट करेंगे आप सब मेरे साथ। डॉग मीन्स कुत्ता, काऊ मीन्स गाय, मंकी मीन्स बंदर, टाइगर मीन्स चीता, फिश मीन्स मछली। थैंक यू बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हेलो किड्स, आज हम लोग फ्रूट्स नेम, जैसे कि फलों के नाम। पपाया मीन्स पपीता, गुआवा मीन्स अमरूद, मैंगो मीन्स आम, एप्पल मीन्स सेब, स्ट्रॉबेरी मीन्स स्ट्रॉबेरी। आज हम लोग इसे कलर करेंगे और स्पेलिंग को लर्न करेंगे। पहले कलर्स नेम, ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, लाइट ग्रीन कलर, रेड कलर, लाइट पिंक कलर एंड येलो कलर। गुड। इन्हीं कलर से हम लोग आज फ्रूट्स नेम को कलर करेंगे। पर्पल कलर, पपाया, PAPAYA, पपाया मीन्स पपीता। नेक्स्ट, स्काई ब्लू कलर, गुआवा, GUAVA, गुआवा मीन्स अमरूद। नेक्स्ट, डार्क ग्रीन कलर, मैंगो, MANGO, मैंगो मीन्स आम। नेक्स्ट, ब्राउन कलर, एप्पल, APPLE, एप्पल मीन्स सेब। नेक्स्ट, ब्लैक कलर, स्ट्रॉबेरी, STRAWBERRY,
E double R Y, स्ट्रॉबेरी मीन्स स्ट्रॉबेरी। चलिए हम लोग इसे रिपीट करते हैं, आप सब मेरे साथ साथ रिपीट करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। फ्रूट्स नेम, फलों के नाम। पपाया, पपाया मीन्स पपीता। गुआवा, गुआवा मीन्स अमरूद। मैंगो, मैंगो मीन्स आम। एप्पल, एप्पल मीन्स सेब। स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी मीन्स स्ट्रॉबेरी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे।